हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता है बहुत अच्छा हो गया। आप सभी का इस मिनी ब्लॉग में स्वागत है। दोस्तों मैं अभी आया हूँ पार्क में, यहाँ पर बढ़िया नाश्ता वास्ता किया और बैठा हूँ और थोड़ा एक्सरसाइज वगैरह कर लिया है ना। ये देख सकते हैं इधर इधर का पार्क। दोस्तों देख सकते हो पीछे मेरे दो दोस्त हैं, वो बहुत लेट आए थे आज, इसलिए वो घूम रहे हैं और मैं बढ़िया सा आप लोगों को लिए मस्त वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप देख सकूँ ये। और ये नाश्ता पॉइंट है और जूस वगैरह, और मैं साइकिल चलाते हुए रूम की ओर जा रहा हूँ। और ये कौन सा रोड है और आगे कौन सा चौराहा है, कमेंट जरूर करना। ठीक है दोस्तों, मैं अपने वीडियो को यहीं अंत करना चाहूँगा।